जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। आवेदक के द्वारा मोटरयान अधिनियम की धारा 163 ए के अंतर्गत यह आवेदन प्रस्तुत किया गया है। विराम। आवेदन के माध्यम से आवेदक ने अनावेदक गण से क्षतिपूर्ति के रूप में 1,24,000 रुपये मय ब्याज दिलाए जाने का निवेदन किया है। विराम। पैरा चेंज। आवेदन पत्र इस आधार पर प्रस्तुत किया गया है कि आवेदन 8 वर्ष की आयु का बालक होकर कलमंडा 12 में निवास करता है। विराम। आवेदक विद्या अध्ययन कर रहा है। विराम। आवेदक की कोई मासिक आय नहीं है। विराम। दिनांक 12/3/2001 को आवेदक अपने पिता राजेंद्र माता रेखा अभियुक्त साक्षी एक और बहन सुनीता के साथ टाटा नैनो कार क्रमांक PK 13 RT 7600 से नया गांव जिला कोटा से परिवार के विवाह समारोह में सम्मिलित होकर 12 वापस आ रहा था। विराम। जब आवेदक का वाहन 12 झालावाड़ रोड पर परिहार ढाबे के सामने पहुंचा, तभी 12 की ओर से टाटा 305 वाहन क्रमांक PK 16 ST 4700 को अनावेदक क्रमांक 2 ने तेज गति व लापरवाही से चलाते हुए आवेदक की कार को टक्कर मार दी। विराम। टक्कर के कारण आवेदक की रीढ़ की हड्डी टूट गई और आंतों की सर्जरी करना पड़ा। विराम। आवेदक की रीढ़ की हड्डी में ऑपरेशन कर रोड डालना पड़ा। विराम। आवेदक को जिला चिकित्सालय 12 में भर्ती करने के बाद उसका मेडिकल कॉलेज कोटा में ऑपरेशन किया गया। विराम। आवेदक उक्त अस्पताल में दिनांक 15/3/2001 से दिनांक 20/3/2001 तक भर्ती रहा। विराम। पैरा चेंज।
आवेदक के इलाज में लगभग 80,000 रुपये व्यय हुए थे। विराम। आवेदक को एक्सीडेंट में आई चोटों व अस्थिभंग के कारण स्थायी अयोग्यता कारित हुई तथा वह चलने फिरने उठने बैठने और अपने दैनिक क्रियाकलाप करने में असमर्थ हो गया है। विराम। आवेदक जिस कार क्रमांक PK 13 RT 7400 से यात्रा कर रहा था, वह नेशनल इंश्योरेंस कंपनी की पॉलिसी क्रमांक 2/2001 द्वारा दिनांक 20/5/2001 से 25/10/2005 की अवधि के लिए बीमित था। विराम। अनावेदक क्रमांक 1 टाटा 305 वाहन क्रमांक MP 14G 9528 का स्वामी, अनावेदक क्रमांक 2 उक्त वाहन का चालक, अनावेदक क्रमांक 3 टाटा इंडिगो कार क्रमांक PK 16 ST 4700 का स्वामी व अनावेदक क्रमांक 4 उक्त वाहन का चालक है। विराम। टाटा 305 वाहन क्रमांक PK 16 ST 4700 घटना दिनांक को बीमित नहीं था। विराम। आवेदक ने दुर्घटना कारित करने वाले वाहन के स्वामी व चालक के साथ दुर्घटना ग्रस्त वाहन के चालक, स्वामी और बीमा कंपनी को प्रकरण में पक्षकार बनाया है। विराम। पहला चेंज। आवेदक के इलाज के लिए वाराणसी उज्जैन आवागमन व पोषण आहार में लगभग 5,000 रुपये, इलाज के दौरान आवेदक के अटेंडर का व्यय 12,000 रुपये हुआ है। विराम। आवेदक के इलाज में 80,000 रुपये व्यय हुए हैं। विराम। आवेदक को भविष्य में भी निरंतर इलाज की आवश्यकता पड़ेगी। विराम। उपरोक्त व्यय के अतिरिक्त आवेदक ने मानसिक त्रास के रूप में 2 लाख रुपये, स्थायी अयोग्यता के लिए 5 लाख रुपये और भविष्य में इलाज के व्यय के
रूप में 50,000 रुपये सहित कुल 1,45,000 रुपये की क्षतिपूर्ति के लिए यह क्लेम आवेदन पत्र प्रस्तुत किया है। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।